अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन हज़रात, ये हमारी बकरियां हैं। ये इनको चारा खिलाने के लिए इधर मुरब्बे में ले आए हैं। हम इसी तरह इनको पालते हैं। सुबह को भी इनको इधर ओपन फील्ड में अपने मुरब्बे में ले आते हैं। और ये हमारी गोट्स हैं। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, ये मुझे शौक़ है, ये मैंने रखी हैं सब। माशाल्लाह ये बहुत अच्छा बिज़नेस भी है, सुन्नत नबी भी है। बकरी चारना सुन्नत है जी। इनमें इनके बच्चे भी हैं, ये देखें, ये हो गया, ये है। बहुत सारी बकरियां हैं जो सूई हुई हैं और कुछ सोने वाली हैं। ये हमारी गोट्स हैं। आज की हमारी ये वीडियो, उम्मीद करते हैं आप सबको ये बहुत अच्छी लगी होगी। शुक्रिया।